ਪਟਿਆਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮੁੱਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਲਗਾਏ ਵਿਵਾਦਤ ਪੋਸਟਰਾਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਧਰਨਾ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਤਣਾਅਪੂਰਨ ਬਣ ਗਿਆ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਕਤ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਰੋਸ ਮਾਰਚ ਕੱਢਿਆ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਗੰਭੀਰਤਾ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਦੁਪਹਿਰ ਸਮੇਂ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਬਲ ਤੈਨਾਤ ਕਰਕੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਛਾਉਣੀ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਕਰਤਾ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅਥਾਰਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਸਖਤੀ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ। ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਜਥੇਬੰਦੀ DSO ਤੇ PSU ਲਲਕਾਰ ਦੇ ਆਗੂ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਅਜੈਬ ਅਨਮ ਬਾਜੇਕੇ ਵੱਲੋਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾ ਧਮਕਾ ਕੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੀ ਗਿਣੀ ਮਿਤੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਤਹਿਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਪ੍ਰੈਸ ਬਿਆਨ ਜਾਰੀ ਕਰਨ ਲਈ ਦਬਾਅ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਹੱਕ ਹੈ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਪਟਿਆਲਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਖੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਦਾ ਉਹ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕਾਲੀਆਂ ਪੱਟੀਆਂ ਬੰਨ ਕੇ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਸਮੇਂ ਮੁੱਖ ਗੇਟ ਉੱਪਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀਆਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅੰਦਰ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ DSO ਤੇ PSU ਵੱਲੋਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅੰਦਰ ਰੋਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕਾਲੀ ਪੱਟੀ ਬੰਨ ਕੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਮੈਡਮ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਐਸੋ ਬੈਠੇ ਰਾਣਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪੁੱਛੋ ਸਾਰੀ ਗੱਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਚੱਲਦੀ ਸੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਦੱਸਣਗੇ। ਮੈਂ ਜੀ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਮੈਂ ਸੀਗਾ, ਬੱਚੇ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਭਾਵਨਾ ਨੂੰ ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਹ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਵੀ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਭਾਵਨਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਹੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਭਾਵਨਾ ਇਹ ਆ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਅਮਨ ਅਤੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਹੋਰ ਸਾਡੀ ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਸਰ, ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਬੱਚੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਟਿਕ ਰਾਈਟ ਆ, ਉਹ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ। ਹਾਂ, ਉਹ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰੋ, ਉਹ ਮੰਨ ਗਏ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਰੂਟੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ ਰੋਕਦੇ ਨਹੀਂ, ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਮਾਮਲਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸੀ, ਇਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਜਦੋਂ ਮਾਮਲਾ ਲਿੰਕ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਬੈਟਰ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਬੱਚੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲੱਗੇ, ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ, ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਗੇ, ਆਪਣਾ ਪੱਖ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਦਬਾਅ ਨਹੀਂ। ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਪ੍ਰਤੀ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ, ਬਸ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਇਹ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਪਟਿਆਲੇ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਿੰਦੂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਪਰਚੇ ਪਾੜੇ ਨੇ, ਇੱਥੋਂ ਬਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹ 'ਚ ਸਿਆਣਪ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਅਥਾਰਟੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਤਾ ਸੀਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ABP ਦੇ ਕਾਰਕੁਨਾਂ ਵਜੋਂ ਹੋਈ ਆ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ 4 ਵਜੇ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪ ਦੇ ਉੱਤੇ 200 ਦੇ ਕਰੀਬ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹਿੰਦੂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਕੋਈ ਕਨਫਲਿਕਟ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਿਆਣਪ ਵਾਲਾ ਕਦਮ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮਾਹੌਲ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸ਼ਾਂਤ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਮਦਦ ਕਰੋ। ਉਹ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇੰਨਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਮਾਰਚ ਰੱਖਿਆ ਸੀਗਾ ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੱਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਸ ਦਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਟੂਡੈਂਟਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਉਹ 'ਚ ਆਪਦਾ ਸਾਰਾ ਜੋ ਮਸਲਾ ਜੋ 2-3 ਦਿਨ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨੇ ਜਾਂ ਮੀਡੀਆ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਤੋੜਿਆ ਮਰੋੜਿਆ ਗਿਆ ਵਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪਦਾ ਪੱਖ ਰੱਖ ਲਾਂਗੇ। ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਤਾਂ ਦੋਵਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਬਾਹਰੀ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦਾ ਵੀ ਹੈਗਾ ਜੋ ਹਿੰਦੂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਵੈਸੇ ਹਿੰਦੂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਔਕਾਤ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਆ ਕਿ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬੈਠੀ ਹੈ ਉੱਤੇ,
है ना, तो उदू बिना तो उन्होंने हिम्मत नहीं हो सकती अंदर डीएसपी साहब बैठे ने, एसपी साहब बैठे ने, एसएचओ ने, अपने डीन वेलफेयर ने, एसडीएम मैडम ने, ते रजिस्ट्रार बैठे सीगे, सिक्योरिटी इंचार्ज बैठे ने। तो यह साफ साफ हैगा कि मतलब जिहड़ा उन्होंने बाहर प्रैशर जिहड़ा क्रिएट किया गा दूसरिया जथेबंदियों नाल, उहदे नाल जिहड़ा विद्यार्थियों के इस एजिटेशन दे विच जिहड़ा कि बिल निहायत ही मतलब कोई भी मतलब गलत चीज़ नहीं सी, जिहदे विच पूरा डेमोक्रेटिक सी, असी कोई भी देश विरोधी कार्रवाई ना की है ना असी करना चाहते हैं। उसनू सानू मार्च जिहड़ा उन्होंने ये गल हुई है कि माहौल है जिहड़ा खराब हो गया, तो थोड़ी जिहड़ी है जिहड़ी गलबात है उहदी मिस इंटरफेयर हुई है, तो इस करके तुसी जिहड़ा प्रोटेस्ट है जिहड़ा वह इस तो बाद कर लियो, जां मतलब कुछ समा पा के कर लियो। असी चार बजे थोनू सारे प्रेस नू असी बेनती करते हैं, अपील करते हैं कि तुसी चार बजे असी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, तुसी सारे दे सारे हैगा अपना जिहड़ी अंदर मीटिंग हुई हैगी, प्रशासन भी है, उरों दा प्रशासन भी हैगा, कि लगता तुहानू भी बाहरले जिहड़े लोग उत्थे खड़े आ इन्हां नू धमकियां दे रहे, उन्हां दी गल मन के स्टूडेंटां दी आवाज़ दबा दित्ती गई अज्ज? नहीं, इह गल तां ठीक है कि स्टूडेंटां ने जिहड़ा प्रोटेस्ट रख्या सीगा वो मतलब उस तरीके नाल नहीं हो रहा, हालांकि असी मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करांगे, असी अपनी गल रखांगे, असी स्टूडेंट है जिहड़ा हैगा 5:30 दा टाइम सीगा उस तो पा के जिहड़ा टाइम जिहड़ा 4 बजे दा करता फिलहाल दी घड़ी तुहानू रोक दित्ता गया? हाँ, फिलहाल दी घड़ी अज लई सानू मतलब रोकिया गया ताकि माहौल है जिहड़ा वो खराब ना हो, असी स्टूडेंटां दे नाल गल करांगे, स्टूडेंटां दे नाल असी जिहड़ी है स्टूडेंट्स ने जिहड़े उन्हां नाल असी अपनी जिहड़ी गल है वो जरूर करांगे, ते प्रेस नहीं कश्मीर की जिहड़ी आजादी दी कश्मीर वखरा होवे जां किवें इवें दी साडी कोई गल नहीं हैगी, बट जिहड़ी कश्मीर दे लोकां स्टूडेंट दी पढ़न दी आजादी है, उन्हां नूं खाण पीण दी आजादी है, जिहड़ी उन्हां नूं संविधानक अधिकार ने जिहड़े मानण दी आजादी है वह होनी चाहीदी है, असीं अज्ज वी दब के कहिंदे आ लोक जिहड़े उत्थों दे डिसाइड करन आप इह कहा वी तुसीं, मतलब ओह तां असीं इह कहिंदे आ मार्च निकालने दा मार्च निकालना। हाँ, इनू लैके असी मार्च कढ़ना सीगा कि उत्थों दे कॉलेज स्कूल जिहड़े बंद पए ने उह खुल्लणे चाहीदे ने, मतलब उत्थों दे जिहड़े डेमोक्रेटिक हालात नहीं हैगे उत्थें डेमोक्रेटिक हालात पैदा होने चाहिए, उत्थें सरकार है जिहड़ी उह बिल्कुल फेल हुई है, इहदे विच मोदी सरकार ने उत्थें मतलब कोई भी इहो जी कार्रवाई नहीं की, पहला भी जिहड़ियां सरकारां रहियां ने उन्होंने भी इहो जी कार्रवाइयां नहीं कीतियां कि उहदे शांति मतलब बहाल हो सके, क्योंकि लंबे समय तो शांति बहाल हो ही नहीं, इहदा मतलब है साफ साफ कि फेल हुई है सरकार इहदे च। मेरा नाम अशोक पुनिया है और शहीद भगत सिंह ब्रिगेड हमारी संस्था है और शहीद भगत सिंह ब्रिगेड शहीदों का सम्मान के लिए तो हमारा यही उद्देश्य है कि हमारे देश के युवाओं के अंदर जो आज देशभक्ति की भावना इस कदर कम होती जा रही है, एक वाकिया हुआ JNU के अंदर जब भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह और देश की बर्बादी तक जंग जारी रहेगी, ऐसे नारे दिल्ली में लगाए जाते हैं और उसी की कड़ी में यहाँ पर भी पोस्टर लगाए जाते हैं कि कश्मीर की आज़ादी होगी, तो कहाँ जा रही है वो देश भावना हमारे युवाओं के अंदर? ये शिक्षा के घर जो देश का भविष्य निर्माण करने के लिए जो यहाँ पे पैदा किए जाते हैं बच्चे के, जो हमारे देश का भविष्य बनेंगे और वो ही भविष्य हमारे देश को तोड़ने की बात करता है, तो हमारा आने का उद्देश्य ये कि हम उसी भविष्य को दोबारा और राह दिखाना चाहते हैं जिसके ऊपर शहीद चले थे। क्या हमारे देश के शहीदों ने इसी बात के लिए कुर्बानी दी थी कि कश्मीर अलग होगा, पंजाब अलग होगा, हिमाचल अलग होगा? क्या हमारे देश के शहीदों ने, क्या इसी धरती से शहीद भगत सिंह पैदा हुए थे और उन्होंने क्या ये सोच के कुर्बानी दी थी कि मेरे देश के अंदर ऐसे युवा आएंगे और जो देश को अलगाववाद की बात करेंगे और वो भी इसी धरती से? तो हमारा इन युवाओं को दोबारा जगाने का और उनको प्रेरणा देने का भी आप शहीद भगत सिंह की धरती से बिलोंग रखते हो जिसने देश के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दी है, कम से कम उसकी धरती पर तो ऐसा काम नहीं होना चाहिए। तो युवाओं को दोबारा जगाने के लिए उनके अंदर देश की भावना रहे और देश में किसी प्रकार दूसरा हमारा क्या है, लगाने वाला तो एक इंसान है गलत काम करने वाला, इस यूनिवर्सिटी में सैकड़ों छात्र और भी हैं, उन छात्रों का क्या, उनका भी तो नैतिक कर्तव्य बनता है कि हमारे सामने गलत काम होता है तो उसको वो रोकें।
इसको बिल्कुल भड़काया जा रहा है। कुछ अलगाववादी ताकतें, जो विदेशी ताकतें चाहते हैं कि हमारे देश के अंदर ऐसे ऐसे इंसान हो जो हमारे देश का ही खाके और हमारे देश के खिलाफ बोले, 100% इसके पीछे विदेशी ताकतों का हाथ है जो इनको हमारे देश के ही खिलाफ, हमारे देश के फौजी भाई जो वहाँ पे खून बहा रहे हैं कश्मीर के अंदर, उनके खून का उनका खून नहीं दिखता? हर रोज हमारे कश्मीर के अंदर हमारे फौजी भाई मारे जा रहे हैं, क्या उनका खून नहीं दिखता? क्या वो किसी का ऊपर अत्याचार कर रहे हैं? उनको इतनी बात सोचनी चाहिए। उनको लगता है कि कश्मीर आज़ाद हो जाएगा तो उनके हालात उससे अच्छे हो जाएंगे। पीओके के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर आप देख सकते हैं क्या हालात हैं। जिस दिन ये छोटा सा टुकड़ा किसी दूसरे गलत हाथों में चढ़ गया, सोच सकते हैं पाकिस्तान के अगर यहाँ पे हाथ आ जाता क्या होगा, क्या आजाद रह पाएगा कश्मीर? एक दिन के लिए कश्मीर आजाद नहीं रह पाएगा, ये इनकी गलत फहमी है सोचने वालों की। हम यहाँ प्रशासन को मिल रहे हैं, बच्चों को संदेश देने के लिए आए हैं कि आपको खुद खड़ा होना होगा ऐसे गलत ताकतों के खिलाफ, यहाँ का युवा को खुद खड़ा होना होगा यहाँ की गलत ताकतों के खिलाफ। अगर इन्होंने शिक्षा की समझ गया मैं आपकी बात, अगर शिक्षा की चिंता थी तो NIT का वाक्य आपके सामने है। श्रीनगर NIT के अंदर कश्मीर पाकिस्तान के नारे लगे थे, आपको पता होगा। क्या वो वहाँ के वो बच्चे नहीं थे, स्टूडेंट नहीं थे? आपको लगता है कि वो उन स्टूडेंट ने अच्छा किया था वहाँ पर? क्यों नहीं ये उन NIT के छात्रों को शिक्षा देते कि आप अच्छा माहौल बनाओ? आपको पता है पत्थर फेंकने वाले कौन है? उनमें ज़्यादातर युवा लड़के हैं। आप उनको क्यों नहीं जाके शिक्षा देते? आपको सरकार दिखती है या कोई भी दिखता है? आदमी को उंगल करना बड़ा आसान है। मैं ये कह दूं कि नहीं, मेरा काम ये सरकार करेगी, उसने भी जिसने भी पोस्टर लगाया है वो काम सरकार का है, सरकार का नहीं ये काम हर इंसान। बिल्कुल फेल है प्रशासन के साथ साथ हमारी शिक्षा व्यवस्था भी बड़ा प्रशंसनीय है। हमारी शिक्षा व्यवस्था से निकल के ऐसे छात्र आएंगे, ये क्या, ये हमारा देश का भविष्य है? लोग कहते हैं कि शिक्षा व्यवस्था, जो शिक्षा से हमारा देश का भविष्य तैयार होता है, कि हमारे देश के ऐसे भविष्य तैयार होगा जो देश के खिलाफ बोलेगा, देश के टुकड़े होने की बात करेगा। पटियाला तो अमरजीत सिंह की रिपोर्ट, जगसेव वेब TV।